हेलो स्टूडेंट्स, आई एम अमरजीत सिंह, योर टीचर ऑफ इंग्लिश सब्जेक्ट। एंड यू नो दैट स्टरडे वी डिस्कस्ड टू पैराग्राफ ऑफ दिस वेरी चैप्टर, द थीफ स्टोरी। एंड नाउ आफ्टर टू पैराग्राफ वी विल एक्सप्लेन और वी विल डिस्कस द थर्ड पैराग्राफ of the chapter, and that is Anil made money by fits and starts. He would borrow 1 week, lend the next. He kept worrying about his next check, but as soon as it arrived he could go out and celebrate. It seems he wrote for magazines, a queer way to make a living. One evening he came home with a small bundle of notes saying he had just sold a book to a publisher. At night I saw him tuck the money under the mattress. I had been working for Anil for almost a month, and apart from cheating on the shopping, had not done anything in my line of work. I had every opportunity for doing so. Anil had given me a key to the door, and I could come and go as I pleased. He was the most trusting person I had ever met, and that is why it was so difficult to rob him. It's easy to rob a greedy man because he can afford to be robbed, but it's difficult to rob a careless man. Sometimes he does not even notice he has been robbed, and that takes all the pleasure out of the work. Well, it's time I did some real work, I told myself. I am out of practice, and if I don't take the money, he will only waste it on his friends. After all, he does not pay me. Anil was asleep. A beam of moonlight stepped over the balcony and fell on the bed. I sat on the floor considering the situation. If I took the money, I could catch the 10:30 express to Lucknow. Slipping out of the blanket, I crept to the bed. Anil was sleeping peacefully. His face was clear and unlined. Even I had more marks on my face, though mine were mostly scars. My hand slid under the mattress, searching up for the notes. When I found them, I drew them out without a sound. Anil sighed in his sleep and turned on his side towards me. I was startled and quickly crawled out of the room. When I was on the road, I began to run. I had the notes at my waist, held there by the string of my pajamas. I slowed down to walk and counted the notes, 600 rupees in 50. I could live like an oil rich Arab for a week or two. So this is the third paragraph and fourth paragraph of the chapter, and now we have word meaning, and after that I will explain the paragraph. So the word meaning starts like fits and starts, means not working on something constantly, matlab ki not doing any work regularly, matlab pratidin koi kaam na karna, ruk ruk koi kaam karna, usko kehte hain hum fits and starts. Borrow, take and use, yani ki कर्ज लेना, विथ द इंटेंशन ऑफ रिटर्निंग इट. लेंड मीन्स ग्रांट टू द यूज ऑफ, ऑन द अंडरस्टैंडिंग दैट इट विल बी रिटर्न. लेंड मीन्स भी होता है किसी को कुछ देना, ये समझ करके कि वो उसे वापस लौटा देगा. क्लियर का मतलब होता है स्ट्रेंज, माने अजीब. ऑड, बंडल मीन्स ए कलेक्शन ऑफ थिंग्स और क्वान्टिटी ऑफ मटेरियल टाइड और रैप्ड अप टूगेदर. बंडल मीन्स बंडल ही होता है. टक मीन्स पुश, fold or turn. The edges or ends of something, especially a garment or bed clothes, so as to hide or secure, yani khos lena. Tuck ka matlab hindi yahi hota hai. Line of the work, line of work means the principal activity in your life that you do to earn money, matlab ki wo kaam jo aap paisa kamane ke liye karte hain. Beam means a ray or shaft of light, yani prakash hota hai, prakash punj. Crept means move slowly and carefully in order to avoid being heard and noticed. धीरे धीरे निकल पड़ना सावधानी से ताकि कोई सुने ना, कोई देखे ना, चुपके से निकल जाना. ड्रिव मीन्स पुल और ड्रैग,
खींचना, और साइड मीन्स इमिट ए लॉन्ग डीप ऑडिबल ब्रेथ एक्सप्रेसिंग सैडनेस रिलीफ और टायर्डनेस, मतलब थकान या फिर उदासी या फिर आराम को ये व्यक्त करने का, जैसे कि गहरी सांस लेना, लंबी सांस लेना। स्टार्टल मीन्स फीलिंग और शोइंग सडन शॉक और अलार्म, यानी कि एकाएक शॉक हो जाना, चकित हो जाना। नाउ इट्स एक्सप्लेनेशन। अनिल डिड नॉट हैव एनी रेगुलर इनकम, अनिल का कोई रेगुलर इनकम नहीं था, एज ही यूज टू अर्न मनी बाई डूइंग डिफरेंट एक्टिविटी, जैसा कि वो अलग अलग कार्य करके पैसे कमाता था। ही डिड नॉट हैव एनी फिक्स जॉब, उसका कोई एक फिक्स नौकरी नहीं थी। द नाइटर सेज दैट, नाइटर कहता है कि अनिल यूज टू बी वरीड अबाउट हिज पे चेक्स ऑल द टाइम, बट एज सुन एज ही वुड रिसीव ए चेक ही वुड गो आउट विथ फ्रेंड्स एंड सेलिब्रेट। वो हमेशा पैसे के लिए चिंतित रहता था, लेकिन जैसे ही उसको पैसा मिलता था जाता था वो अपने मित्रों के साथ और जश्न मनाता था। द नाइटर थिंक्स दैट ही यूज टू राइट फॉर मैगजीन्स, नाइटर सोचता है कि वो मैगजीन के लिए लिखता था। द नाइटर ऑल्सो थिंक्स टू बी ए स्ट्रेंज वे टू मेक मनी, नाइटर सोचता है कि बहुत अजीब तरीका है पैसे कमाने का। देन सडनली वन इवनिंग, तब एकाएक एक शाम अनिल केम होम विथ सम मनी, अनिल कुछ पैसे के साथ घर आया। एंड टोल्ड हरी डैट, और हरी से कहा कि ही हैड जस्ट सोल्ड ए बुक टू ए पब्लिशर, कि उसने एक पब्लिशर को किताब बेची है। बिफोर गोइंग टू बेड, बेड पर जाने से पहले अनिल पुट द मनी अंडर हिज मैट्रेस, अपने रजाई गद्दे के नीचे पैसे को रख दिया। एंड हरी सा हिम पुटिंग द मनी देयर, और हरी ने उसको पैसे वहाँ रखते हुए देखा। हरी थॉट डैट, हरी ने सोचा कि ही हैड बीन वर्किंग फॉर अनिल फॉर ऑलमोस्ट ए मंथ नाउ, अब लगभग एक महीने से हरी उसके लिए काम करता रहा था। एंड ही हैड नॉट किटेड हिम अपार्ट फ्रॉम 1 रुपीज डैट ही यूज टू टेक आउट ऑफ आउट डेली, मैंने 1 रुपया जो डेली वो चुराता था उसको छोड़ करके बाकी उसने उसको धोखा नहीं दिया था। द नाइटर ऑल्सो थिंक्स दैट, नाइटर ये भी सोचता है कि ही हैड एवरी चांस टू स्टील एज अनिल हैड गिवन हिम द की टू ही रूम, वो सोचता है कि उसके पास हमेशा मौका रहता है पैसे चुराने का, क्योंकि अनिल ने उसको उसके कमरे की चाबी दे दी है। एज वेल एंड ही कुड कम एंड गो वेन एवर ही विश टू डू सो, और वो जब चाहे वो जा सकता है आ सकता है। हरी हैड बीन ट्रस्टेड अपॉन बाई हरी हैड बीन ट्रस्टेड अपॉन बाई हरी द मोस्ट, यानी कि हरी बहुत ज़्यादा हरी पर विश्वास करता था अनिल। हरी हैड नॉट बीन ट्रस्टेड अपॉन बाई एनी वन इज इन हिज लाइफ, हरी पर इतना विश्वास कोई नहीं किया था दूसरा कोई। दिस वॉज द ओनली थिंग, यही एक चीज़ थी डैट वॉज स्टॉपिंग हरी फ्रॉम स्टीलिंग, यही उसे रोक रही थी चोरी करने से। आज हरी थॉट डैट, जैसा कि हरी ने सोचा कि इट इज वे इजी टू रॉब ए ग्रीडी मैन, बहुत आसान है एक लालची व्यक्ति को लूटना, बिकॉज ही हैज द कैपेसिटी और द मनी टू गेट रॉब्ड एज ही नोज अबाउट वाट ही हैज लॉस्ट, बट कि बहुत आसान है क्योंकि वो जो उसके पास कैपेबिलिटी भी होती है और ये भी होता है कि उसको पता चलेगा कि पैसे कौन चुराया है। बट फॉर ए केयरलेस मैन, लेकिन एक केयरलेस व्यक्ति की बात करें लाइक अनिल जैसे, देयर वॉज नो यूज टू स्टील, तो कोई मतलब नहीं उसके पैसे चुराने का। एज दे समटाइम्स डोंट इवन नो कम टू नो, क्योंकि उन्हें पता भी कभी नहीं चलता है डैट दे हैव बीन रॉब्ड, कि उन्हें लूटा गया है। ऑल्सो हरी फील्स डैट, हरी ये भी महसूस करता है कि वेन समवन डज नॉट नो टू कम टू नो डैट ही हैज बीन रॉब्ड, कि उसे लूटा गया है, देन देर इज नो फन लेफ्ट इन रॉबिंग हिम, तो कोई मजा नहीं आता है लूटने में। देन हरी डिसाइडेड डैट ही वुड स्टार्ट विथ सम वर्क, तो उसने कहा कि फैसला किया कि वो वुड स्टार्ट विथ सम वर्क, कुछ वो कार्य करेगा। ही हैड नॉट रॉब्ड एनी वन फॉर ए लॉन्ग टाइम, उसने तो कभी इतने लंबे समय से किसी को लूटा नहीं है। ही ऑल्सो जस्टिफाइड हिज एक्ट ऑफ स्टीलिंग अनिल मनी बाई टेलिंग हिमसेल्फ दैट इफ ही डिड नॉट स्टील इट देन ऑल्सो अनिल वुड वेस्ट इट, कहता है कि अगर वो चुराएगा नहीं पैसा तो अनिल इसको तो बर्बाद कर ही देगा ऑन हिज फ्रेंड, अपने मित्रों पर। ही ऑल्सो थॉट डेट, वो ये भी सोचता है कि ही हैड ए राइट ओवर द मनी, उसका अधिकार है उस पैसे पर, एज अनिल डिड नॉट इवन पे हिम फॉर द वर्क ही यूज टू डू, कि पैसा जो अनिल पैसे भी नहीं देता है जो काम करता है, तो उसका अधिकार भी है इतने का। हरी स्टार्टेड हिज वर्क व्हेन अनिल वाज स्लीपिंग, हरी ने अपना काम शुरू कर दिया जब अनिल सोया हुआ था, सो रहा था। देयर वाज अ लिटिल बिट लाइट ओवर अनिल बेड, अनिल के बेड के पास थोड़ा हल्का प्रकाश आ रहा था बिकॉज ऑफ द मून लाइट, चंद्रमा के कारण। डेट वॉज कमिंग इन फ्रॉम द विंडो, जो खिड़की की तरफ से आ रहा था। हरी सैट ऑन द फ्लोर, हरी फ्लोर पर बैठ गया एंड प्लान डेट
और योजना बनाई कि इफ ही टुक द मनी ही कुड लीव द सिटी बाई 10:30 PM लखनऊ एक्सप्रेस ट्रेन, कि वह यदि पैसा चुरा लेता है तो 10:30 बजे वाली लखनऊ एक्सप्रेस ट्रेन है उसे वो शहर छोड़ देगा, सकता था। हरी दे क्रॉल टुवर्ड्स द बेड, फिर हरी बेड की तरफ धीरे धीरे गया एंड स्लिप हिज हैंड स्लोली इनसाइड द बेड मैट्रेस, और वहाँ नीचे जो गद्दा था जो बेड था उसके नीचे धीरे धीरे अपना हाथ घुसाया। ही लुक्ड एट अनिल, उस अनिल की तरफ देखा, हु वाज स्लीपिंग पीसफुली विदाउट अ सिंगल लाइन ऑन हिज फेस, जो एकदम बिना फिक्र के शांति से सोया हुआ था। एंड हरीज फेस हैड सो मेनी स्कार्स ऑन इट, लेकिन हरी के चेहरे पर भय था। ही रियलाइज दैट, वो उसने महसूस किया कि ऑल्दो ही वाज मच यंगर देन अनिल, कि वो अनिल से बहुत ज़्यादा क्या है यंग है। ही हैड सच ए बैड अपीयरेंस ड्यू टू हिज रॉन्ग थिंकिंग, उसका मुंह ऐसा हो गया है यानी कि झुरिया उसके मुंह पर पड़ गई है केवल गलत सोचने से। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ अनिल वाज केयरफ्री, अनिल क्या था एकदम निश्चिंत था एंड थॉट गुड फॉर अदर्स, और दूसरे के लिए अच्छा सोचता था, बिकॉज ऑफ विच ही हैड सच ए नाइस फेस, इसलिए उसका इतना सुंदर चेहरा था। हरी देन टुक आउट द नोट्स विदाउट मनी मेकिंग एनी साउंड, सॉरी हरी बिना किसी साउंड निकाले हुए वो पैसा वहाँ से निकाल लिया। अनिल टुक ब्रीद इन इन स्लीप, अनिल ने गहरी सांस ली अपने सोए हुए मुद्रा में ही एंड टर्न हिज साइड, और अपनी करवट बदल दी। ही वॉज डायरेक्टली फेसिंग हरी विच स्केयर्ड हिम अ बिट एंड हरी क्विकली लेफ्ट द रूम। ही वॉज डायरेक्टली फेसिंग हरी विच स्केयर्ड हिम अ बिट, वो मैंने हरी की तरफ ही चेहरा करके सो गया जिससे कि हरी बहुत डर गया और तुरंत ही कमरा छोड़ दिया। एज सून एज हरी लेफ्ट द रूम, जैसे ही हरी ने कमरा छोड़ा एंड वॉज ऑन द रोड, और रोड पर आया, ही स्टार्टेड रनिंग एंड वो दौड़ने लगा एंड हैड केप्ट द नोट्स इन हिज पैजामा, और अपने पैजामा में नोट को रख लिया। ही हैड टाइड इट विथ स्ट्रिंग ऑफ पैजामा, जो पैजामा के धागे से उसे बांध दिया। देन आफ्टर ए वाइल, लेकिन तब कुछ समय बाद हरी स्लो डाउन, धीरे हुआ एंड काउंटेड द नोट्स, और नोट गिरना शुरू किया। ही हैड 12 नोट्स ऑफ 50 रुपीज, 12 नोट थे 50 रुपये के इच विच मेड इट 600, और इसे 600 रुपया हो गया था। देन हरी थॉट टू हिमसेल्फ डैट, तब हरी ने सोचा खुद की विद दिस मच मनी इतना अधिक पैसे से ही कुड लिव ए लग्जरियस लाइफ, एक बहुत ही आनंददायक जीवन जी सकता है, लाइक एन अरबियन सिख, एक अरबियन सिख की तरह फॉर एटलीस्ट 2 वीक, 2 सप्ताह तक। नाउ वी हैव 5th पैराग्राफ ऑफ द लेसन। When I reached the station, I did not stop at the ticket office. I had never bought a ticket in my life, but dashed straight to the platform. The Lucknow Express train was just moving out. The train had still to pick up speed, and I should have been able to jump into one of the carriages, but I hesitated for some reason I can't explain, and I lost the chance to get away. When the train had gone, I found myself standing alone on the deserted platform. I had no idea where to spend the night. I had no friends, believing that friends were more trouble than help, and I did not want to make anyone curious by staying at one of the small hotels near the station. The only person I knew really well was the man I had robbed. Leaving the station, I walked slowly through the bazaar. In my short career as a thief, I had made a study of men's faces. When they had lost their goods, the greedy man showed fear, the rich man showed anger, the poor man showed acceptance, but I knew that Anil's face, when he discovered the theft, would show only a touch of sadness, not for the loss of money, but for the loss of trust. I found myself in the maiden and sat. I found myself in the maidan and sat down on a bench. The night was chilly. It was early November, and a light drizzle added my discomfort. Soon it was raining quite heavily. My shirt and pajamas stuck to my skin, and a cold wind blew the rain across my face. So now it's a difficult word meaning, and after that I will explain the lines. So dashed means quickly ran towards something, मतलब किसी की तरफ तेजी से भागना. Carriage means any of the separate sections of a train that carry passengers, यानी कि उसकी बोगी होती है ट्रेन की. हेजिटेट मीन्स पॉज इन इन डिसीजन बिफोर सेइंग और डूइंग समथिंग, यानी हिचकिचाना. डिजर्टेड मीन्स एम्प्टी पीपल, यानी कि वो खाली स्थान, सुनसान स्थान. क्यूरियस मीन्स ईगर टू नो और लर्न समथिंग, यानी कि उत्सुक होना, उतावला होना. रॉब्ड मीन्स टेक प्रॉपर्टी अनलॉफुली फ्रॉम बाय फोर्स, यानी कि किसी को लूट लेना, और थ्रेट और फोर्स. बाजार मीन्स मार्केट, मैदान मीन्स ए पार्क, और ड्रिजल मीन्स लाइट रेन फॉलिंग इन
very fine drops. So now the explanation of the lines. When Hari reached the station, he straight away went to the platform. वो सीधे platform चला गया without buying a ticket, बिना ticket खरीदे हुए. As he had never bought a ticket in his life, जैसा कि उसने कभी अपने जीवन में ticket नहीं खरीदा था. He had always travelled without a ticket, वो हमेशा without ticket ही यात्रा की थी. When he reached the platform, जब वो platform पर पहुंचा, the Lucknow Express in which he had to go was just leaving the platform, जिसमें उसको जाना था लखनऊ एक्सप्रेस ट्रेन में, वो अभी अभी प्लेटफॉर्म छोड़ रही थी. द ट्रेन वॉज स्टिल स्लो, अभी धीमी थी ट्रेन, सो ही कुड हैव इजिली जम्प्ड एंड गॉट ऑन वन ऑफ द कैरियज, वह कूद करके और एक बोगी में प्रवेश कर सकता था. बट ही डिड नॉट डू सो, लेकिन ऐसा उसने नहीं किया. देर वॉज ए बीट ऑफ हेजिटेशन इन हिम, उसमें कुछ हेजिटेशन था. इवन ही डिड नॉट अंडरस्टैंड वाई ही हैड दैट हेजिटेशन इनसाइड हिम, उसको भी पता नहीं था कि हेजिटेशन उसके अंदर क्यों था. एंड बिकॉज ऑफ दैट ही कुड नॉट बोर्ड द ट्रेन, और इसलिए वो ट्रेन पर नहीं चढ़ सका. आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, व्हेन द ट्रेन हैड लेफ्ट, ट्रेन चली गई, हरी फाउंड हिमसेल्फ ऑल अलोन एट द एम्प्टी प्लेटफॉर्म, उस खाली प्लेटफॉर्म पर हरी ने अपने आप को अकेला पाया. हरी डिड नॉट नो वेयर वुड ही स्पेंड द नाइट, हरी को पता नहीं चल पा रहा था कि वो कहाँ जाकर रात गुजारे. ही डिड नॉट हैव एनी फ्रेंड्स होम ही कुड गो टू एज ही यूज टू थिंक, उसको पता नहीं चल पा रहा था कि वो किस मित्र के पास जाए. दैट फ्रेंड्स वर मे मोर ए ट्रबल दैन बींग हेल्पफुल, उसने मित्र भी नहीं रखे थे क्योंकि उसको ऐसा लग रहा था जैसे कि मित्र ज़्यादा परेशानियाँ पैदा करते हैं मदद करने की तुलना में. ही डिड नॉट इवन वॉन्ट टू स्टे एट एनी ऑफ द स्मॉल होटल्स एज दैट वुड अट्रैक्ट अटेंशन. ही डिड नॉट इवन वॉन्ट टू स्टे, वो कहीं किसी होटल में भी नहीं रहना चाहता था जैसा कि वो ज़्यादा ध्यान आकर्षित करते हैं. ही न्यू ओनली वन पर्सन वेरी वेल, वो केवल एक आदमी को बहुत अच्छी तरह से जानता था. एंड ही हैड रॉब्ड हिम एज वेल, और उसे भी उसने ठग दिया था, मैंने लूट लिया था. एज हरी वॉज वॉकिंग थ्रू द बाजार, जैसा कि हरी बाजार की तरफ जा रहा था आफ्टर लिविंग द स्टेशन छोड़ करके, ही वॉज थिंकिंग ऑफ हिज ऑब्जर्वेशन एज ए थीफ, तो वह अपना जो आकलन था चोर का उसके बारे में सोच रहा था. इन ए शॉर्ट कैरियर स्पान, एक छोटे से कैरियर में, ही हैड रियलाइज दैट, उसने महसूस किया था कि ऑल्दो एवरीबॉडी फ्रॉम यद्यपि हर कोई फ्रॉम रिच टू पुअर, मैंने जो अमीर से गरीब तक सोच डिफरेंट रिएक्शन टू लूजिंग देयर गुड्स, उनका जब सामान खो जाता है तो वो अलग अलग प्रकार की प्रतिक्रियाएं देते हैं. बट अनिल वुड ओनली बी ए डिटेल सैड, लेकिन अनिल केवल थोड़ा सा उदासी होगा. दैट टू वुड नॉट बी बिकॉज ही लॉस्ट हिज मनी, और इसलिए उदास नहीं होगा कि उसने पैसे गंवा दिए, बट बिकॉज ही हैड लॉस्ट ट्रस्ट दैट ही हैड ऑन हरी, बल्कि इसलिए उदास होगा कि उसने हरी पर विश्वास किया था और उसका विश्वास टूट गया था. ही वुड बी सैड, वो उदास होगा, डैट ही ट्रस्टेड समवन, कि वो किसी पर विश्वास किया सो मच इतना, एंड द पर्सन हैड बिट्रेड हिम, और उस व्यक्ति ने उसे धोखा दे दिया. हरी वॉज वॉकिंग वेन ही रिच्ड ए पार्क, हरी मतलब कि टहल रहा था तब तक वो पार्क में पहुंच गया. ही सैट ऑन ए बेंच, वो एक बेंच पर बैठा. एज इट वॉज द मंथ ऑफ नवंबर, जैसा कि नवंबर का महीना था. द नाइट वॉज ए बिट चिली, थोड़ी ठंडी भी थी. एंड देन द ब्रिजल एडेड टू द डिसकम्फर्ट, और फिर थोड़ी बारिश होने लगी तो और भी उसे परेशानी हो गई. दैट हरी वॉज गोइंग थ्रू, जिससे हरी गुजर रहा था. इट स्टार्टेड रेनिंग क्वाइट हैवीली, और जोरों से बारिश होने लगी. एंड हरी शर्ट एंड पजामा स्टक टू हिज बॉडी, और उससे पूरा उसका शरीर भींग गया और उसके जो कपड़े थे उसके शरीर में चिपक गए. कोल्ड विंड वॉज ब्लोइंग क्रॉस हरीज फेस, और ठंडी हवा बह रही थी हरी के चेहरे पर. नाउ वी हैव सिक्स पैराग्राफ. I went back to the bazaar and sat down in the shelter of the clock tower. The clock showed midnight. I felt for the notes. They were damp from the rain. Anil money. In the morning, he would probably have given me 2 or 3 rupees to go to the cinema, but now I had it all. I could not cook his meals, run to the bazaar, or learn to write whole sentences anymore. I had forgotten about them in the excitement of the theft. Whole sentences I knew could one day bring me more than a few hundred rupees. It was a simple matter to steal, and sometimes just as simple to be caught. But to be a really big man, a clever and respected man, was something else. I should go back to Anil, I told myself, if only to learn to read and write. I hurried back to the room, feeling very nervous for it is much easier to steal something than to return it undetected. I opened the door quietly, then stood in the doorway in clouded moonlight.
Anil was still asleep. I crept to the head of the bed and my hand came up with the notes. I felt his breath on my hand. I remained still for a minute. Then my hand found the edge of the mattress and slipped under it with the notes. I awoke that next morning to find that Anil had already made the tea. He stretched out his hand towards me. There was a 50 rupees note between his fingers. My heart sank. I thought I had been discovered. I made some money yesterday, he explained. Now you will be paid regularly. My spirits rose, but when I took the note, I saw it was still wet from the night rain. Today, we will start writing sentences, he said. He knew, but neither his lips nor his eyes showed anything. I smiled at Anil in my most appealing way, and the smile came by itself without any effort. So, students, we can know here what is the strength and what is the power of trust here. It doesn't matter what others think about you. It matters what you think about others. So, look here, the words. Shelter means a place giving temporary protection from bad weather or danger. यानी कि थोड़ा देर के लिए कहीं कुछ क्षण बिताने के लिए जब स्थान होता है उसे हम शेल्टर कहते हैं. क्लॉक टावर, एक टावर टिपिकली फॉर्मिंग पार्ट ऑफ ए चर्च और सिविक बिल्डिंग विथ ए लार्ज क्लॉक ऑन द टॉप. एंड हियर मिडनाइट 12 o'clock night, damp means slightly wet, भीगा हुआ. cinema, you know cinema, what is cinema? Hurried, done in a hurry, rust, तेजी करना किसी चीज़ में. Undetected means not detected or discovered, यानी कि खोजा नहीं जाना, पकड़ा नहीं जाना. Clouded means make or become less clear or transparent, यानी कि अस्पष्ट होना. Now it's explanation, and this is the last paragraph of the chapter, and I think you will able to understand this chapter very well. If you have any doubt, you can comment me or send message in your group so that I can solve your problem. So now we can now we discuss the explanation. What is the explanation of the above lines? Then Hari went back towards the bazaar. फिर हरी बाजार गया वापस and sat under the shelter. और फिर एक जगह बैठ गया ऑफ द क्लॉक टावर के नीचे टू एस्केप गिविंग वेट गेटिंग वेट भीगने से बचने के लिए. इट वॉज 12 o'clock, 12 बजे की रात्रि थी बाई द क्लॉक टावर जो था उसमें 12 बज रहे थे. हरी चेक द नोट्स, हरी ने नोट को चेक किया एंड दे वर वेट, वो भीग गए थे. देन अगेन हरी स्टार्टेड थिंकिंग दैट, फिर हरी सोचना शुरू किया कि इट वॉज अनिल मनी, ये अनिल का पैसा है. एंड इफ ही हैड नॉट स्टोलन इट, यदि वो उसे नहीं चुराया होता, अनिल वुड हैव श्योरली गिवन हिम 2 or 3 rupees टू गो फॉर ए मूवी. तो अनिल उसे 2 or 3 rupees दिया रहता मूवी देखने के लिए. बट नाउ ही एज ही हैड स्टोलन इट, लेकिन अब जब उसे यह वह चुरा लिया था. ही हैड इट ऑल, अब उसके पास पूरे पूरे पैसे थे. नाउ ही वोंट बी एबल टू मेक टी और टू ग्रोसरी फॉर अनिल, अब वो अनिल के लिए सामान नहीं खरीद सकता, बना सकता, मतलब खाना नहीं बना सकता था, चाय नहीं बना सकता था. फॉर अनिल एनी मोर नॉर वुड बी ही बी एबल टू लर्न टू राइट होल सेंटेंस, ये भरना ही वो अनिल से लिखना, पूरी सेंटेंस लिखना भी सीख सकता था. ही हैड नॉट रियलाइज्ड दैट, उसे यह महसूस नहीं हुआ कि ही वुड बी लूजिंग ऑल दिस इन द एक्साइटमेंट ऑफ स्टीलिंग द मनी. कि वह चुराने के एक्साइटमेंट में, पैसे चुराने के एक्साइटमेंट में इन सब चीज़ों को गंवा देगा, जो लिखना भी सीख रहा था, पढ़ना लिखना वो भी नहीं सीख पाएगा. ही न्यू डैट, वह जानता था कि इफ ही कुड लर्न टू रीड एंड राइट, वो जानता था कि अगर वह पढ़ना लिखना सीख जाता है, ही वुड अर्न मच मोर मनी, वो ज़्यादा पैसा कमा सकता था देन दिस फ्यू 100 rupees, इस कम पैसे की तुलना में. एंड दैट टू ऑनेस्टली, और वो भी ईमानदारी से. He knew that, वो जानता था कि इट वॉज वेरी इजी टू स्टील समथिंग फ्रॉम समवन, कि किसी से कुछ चुराना है तो बहुत आसान है. बट समटाइम्स इट वॉज दैट इजी टू गेट कॉट एज वेल, लेकिन पकड़ा जाना भी बहुत आसान है. ही न्यू दैट इफ ही लर्न टू रीड एंड राइट, वो जानता था कि अगर वो पढ़ना लिखना सीख जाता है, ही कुड श्योरली बिकम ए बिग एंड रेस्पेक्टेड मैन वन डे, एक दिन वो बहुत बड़ा आदमी बन सकता था और बहुत ही प्रतिष्ठित आदमी बन सकता था. देन हरी टोल्ड हिमसेल्फ दैट, फिर हरी ने कहा खुद से कि ही शुड गो बैक, उसे वापस जाना चाहिए. इफ ही वॉन्टेड टू लर्न टू रीड एंड राइट,
वो अगर पढ़ना लिखना चाहता है तो, एंड ऑल्सो इफ ही है ही वॉन्टेड टू बी ए बिग मैन वन डे, और एक दिन अच्छा बड़ा आदमी बनना चाहता है तो. हरी वेंट बैक टू अनिल रूम. हरी अनिल के कमरे में गया एंड वॉज वेरी नर्वस, और बहुत ही नर्वस हो गया था बिकॉज ही न्यू डेट. वो जानता था कि इट वॉज मच मोर डिफिकल्ट टू रिटर्न स्टोलन थिंग्स, कि चुराना तो बहुत आसान है लेकिन उससे फिर वापस देना बहुत कठिन काम होता है विदाउट बींग कॉट, बिना पकड़े गए. देन एक्चुअली स्टीलिंग इट, जितना चुराने में भय नहीं उतना उसको बिना पकड़े हुए वहीं रख देने में ज़्यादा डर होता है पकड़े जाने का. हरी वेंट टू द रेलवे हॉलवे, वो गया हॉलवे की तरफ एंड स्टूड देयर एज द मून लाइट वॉज स्टिल फॉलिंग ओवर द बेड, और वहाँ जाके खड़ा हो गया क्योंकि मून लाइट चंद्रमा का प्रकाश अभी भी बेड की तरफ पड़ रहा था. अनिल वाज स्टिल स्लीप, अनिल अभी सोया हुआ था. हरी वेंट नियर द हेड ऑफ द बेड, वो बेड के पास गया एंड टुक आउट द नोट्स और पैसे निकाले. एज ही वॉज गोइंग नियर द मैट्रेस, जब वो मैट्रेस के नज़दीक जा रहा था हिज हैंड कुड फील अनिल ब्रेथ ऑफ हिज हैंड, यानी कि अनिल की सांस से महसूस कर रही थी उसकी हाथ, उसके हाथ, हरी के हाथ उसकी सांसों को महसूस कर रही थी. हरी बिकेम स्टिल फॉर ए मोमेंट, हरी कुछ देर तक खामोश रहा. फाउंड द एज ऑफ द मैट्रेस, मैट्रेस का कोना पकड़ा एंड फाइनली स्लिप द नोट्स अंडर इट, उसके नीचे पैसे रख दिए. द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह हरी वोक अप ए लिटिल लेट, थोड़ा देर से उठा एंड अनिल हैड ऑलरेडी मेड द टी बाय देन, तब तक अनिल पहले ही चाय बना चुका था. अनिल एक्सटेंडेड हिज हैंड टुवर्ड्स हरी एंड हैड ए 50 रुपीज नोट इन हिज, हरी ने अपने हाथ फैलाए सॉरी अनिल ने अपने हाथ फैलाए हरी की तरफ और उसके हाथ में 50 रुपये के नोट थे. हरी थॉट ही हैड बीन कॉट, हरी समझा कि वो पकड़ा गया. देन सडनली अनिल एक्सप्लेन डेट, फिर अनिल ने कहा कि ही हैड मेड सम मनी द डे बिफोर, कि कल अनिल कुछ पैसे कमाया था सो ही वॉज गिविंग हिम 50 रुपीज, इसलिए वो 50 रुपये उसे दे रहा है. ये ऑल्सो सेड डेट, उसने ये भी कहा कि ही वुड बी पेइंग हरी रेगुलरली, अब वो हरी को रोज रोज क्या करेगा पैसे देगा, मतलब कि उसको उसकी तनख्वाह मिलेगी. हरी वॉज रियली हैप्पी, हरी बहुत खुश था. बट वेन ही टुक द नोट इन हिज हैंड, लेकिन जब उसने उस पैसे को हाथ में पकड़ा ही सा डेट, उसने देखा कि इट वॉज स्टिल वेट फ्रॉम द लास्ट नाइट, यानी कि कल रात से अब तक वो भीगा हुआ था. ही ऑल्सो टोल्ड हरी डेट दैट डे ही वुड टीच हिम हाउ टू राइट कम्प्लीट सेंटेंसेज, कि वो हरी को ये भी सिखाएगा इस दिन कि पूरा सेंटेंस कैसे लिखा जाता है. हरी रियलाइज डैट, हरी ने महसूस किया कि अनिल हैड कम टू नो डैट ही हैड स्टोलन मनी, हरी ने जान लिया है कि उसने पैसे चुराए थे एंड केप्ट इट बैक, और उसे वापस रखा है. बट द ग्रेट थिंग दैट हैपेंड वॉज दैट, सबसे बड़ी चीज़ जो घटित हुई वो यह थी कि ही डिड नॉट लेट इट शो ऑन हिज फेस, कि अपने चेहरे पर वो जाहिर नहीं होने दिया और हिज वर्ड्स, और नहीं अपने शब्दों से जाहिर होने दिया. हरी अगेन स्माइल एट अनिल इन हिज मोस्ट अपीलिंग वे, हरी मुस्कुराया और अनिल पर और बहुत ही आकर्षक तरीके से मुस्कुराया एंड अनिल स्माइल ऑल्सो कम टू हिज फेस विदाउट एनी इफॉर्ट, और अनिल भी मुस्कुराया लेकिन हरी की जो मुस्कुराहट थी ये बनावटी नहीं थी, ये बिना किसी जोर जबरदस्ती के उसके चेहरे पर आई थी. और वेन यू डू एनी वर्क ऑनेस्टली रियल स्माइल कम्स टू योर फेस and we always read somewhere that we should not hate the sinner but we should hate sin. So here if we have humanity and if we show humanity towards anyone, we can change a robber into a real man, a human being. So there is a great power in humanity and we should follow it in any cost, at any cost. So this is the explanation of the chapter, the thief's story, and I think I have made myself clear and you will get benefit from it. Thank you. We will meet in another video. Thanks for watching.